सत श्री अकाल जी, तुसी देख रहे हो विरासत टीवी। मैं हाँ गुरसेख फतेह। प्रोग्राम दृष्टिकोण दे विच तुहाडा सब दा निघा स्वागत। दृष्टिकोण दे विच अक्सर आपां चर्चा करदे हां जी उन्हां मुद्दे मसले या खबरां उपर जिहड़े धार्मिक सियासी या समाजिक पक्ष तों अहमियत रखदे ने। ते अज दी जिहड़ी जानकारी आ काफ़ी अहम रहण वाली है जी। जसविंदर याद जी काफ़ी जानकारी जुटा के लेके आए ने। सब तों पहलां उन्हां नूं प्रोग्राम दे विच जी आयां करदे हां ते फिर खबरां दे उपर सांझ बनाउंदे हां। जसविंदर जी, जी आयां जी। शुक्रिया जसविंदर जी। NIA वालों देश भर के वड्डी कार्रवाई की गई है, देश भर में छापेमारी हुई है जी। ये सारा मामला की है जी, चानना पाओ। देखो, जेकर असी NIA की गल करिए जी, तो उत्तरी भारत हुण NIA दे रडार दे उत्ते है। असी देख रहे हैं, चाहे वह सिद्धू मूसेवाले का कतल सी जी, चाहे एक जड़ा बंब धमाका करन दी कोशिश मोहाली विच हुई, चाहे लुधियाने की कोर्ट के एक बलास्ट किया गया, शायद तुहाडे याद होगा लंघे वरे दे विच जी। इस तो अलावा जेकर मैं गल करा अमृतसर ते तरन तरन ते फिरोजपुर के वासी जिहड़े हरियाणे दे विच काफ़ी असला बरूद ते पैसे दे नाल गिरफ्तार किए गए, इस सारे कासे तो बाद एक गल मैं होर कह देवां, गुजरात की बंदरगाह तो जिस तरीके दे नाल नशे की सप्लाई है जिहड़ी ਉਹ ਉੱਤਰੀ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿੱਡੀਆਂ ਕਿੱਡੀਆਂ ਖੇਫ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੁਜਰਾਤ ਬੰਦਰਗਾਹ ਤੋਂ ਫੜੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜੀ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉੱਤਰੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਉਹ ਡਿਸਟਰਬ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਦੇ ਜੀ, ਨਸ਼ਾ ਤਸਕਰਾਂ ਦੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਐਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਿ ਕਿਸੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਇੰਟਰਨੈਟ ਰਾਹੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤਾਲਮੇਲ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਾਹਰੋਂ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲ ਦੇ ਕਤਲ ਵਿੱਚ ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਇੰਗਲੈਂਡ, ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਕੈਨੇਡਾ ਬੈਠੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਗੁਰਪਤਵੰਤ ਪੰਨੂ ਜੋ ਕੁਝ ਮੋਹਾਲੀ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਚੱਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਕੁਝ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੀ ਗੁਰਪਤਵੰਤ ਪੰਨੂ ਕੋਲੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਦੋ ਗੈਂਗਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਅੱਤਵਾਦੀ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਦੀਆਂ ਸੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉੱਤਰੀ ਭਾਰਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਉਹ ਡਿਸਟਰਬ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ NIA ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਕੀਤੀ ਆ ਉੱਤਰੀ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਜੀ। ਇਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਕਹਿ ਕੇ ਨਾ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਹਰਿਆਣੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸੈਕਟਰ 71 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਜੱਗੂ ਭਗਵਾਨਪੁਰੀਏ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਔਰਤ ਵਕੀਲ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਲਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਜਾਪਦਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਾਲਵਾ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਕਤਲ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਟਾਰਗੇਟ 'ਤੇ ਰੱਖ ਰਹੀ ਹੈ NIA ਜੀ। ਜੇਕਰ ਨਸ਼ਾ ਤਸਕਰੀ ਨੂੰ ਹੀ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹ NIA ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਕਰਦੀ ਫਿਰ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ, ਤਪੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ। ਬਠਿੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਵੋਕੇਟ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਹਾਦਰਗੜ੍ਹ ਜੰਡੀਆਂ ਪਿੰਡ ਆ ਜੀ ਬਠਿੰਡੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ, ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਹੈ ਜੱਗਾ ਜੰਡੀਆਂ। ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸੰਦੀਪ ਨੰਗਲ ਅੰਬੀਆਂ ਦਾ ਕਤਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕਤਲ ਦੀ ਇੱਕ ਵਿਉਂਤਬੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਸੀ ਜੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਵਿਉਂਤਬੰਦੀ ਕਿਉਂ ਹੋਈ ਇਹ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਨੇ ਇਹ ਵੱਖਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਪਦਾ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂਚ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਪਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਕਬੱਡੀ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੋਨ ਵੀ ਜ਼ਬਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਤਲਾਸ਼ੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਜੀ, ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅਤੇ ਅੰਬਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੁਕੇਸ਼ ਰਾਠੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਐਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੈਕਟ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਰੰਮਤ ਦੇ 1,17,00,000 ਰੁਪਈਆ ਅਤੇ 49 SIM 59 SIM ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ ਨੇ। ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਚੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਗੈਂਗਸਟਰ ਨੇ ਜੀ ਸੰਪਤ ਨਹਿਰਾ ਜੀ,
उधरले पासे जाके दिल्ली विच बवाना शायद तुसी ना होने सुनिया होगा गैंगस्टर दा उत्थे जाके जिहड़ी इह छापेमारी है वह एन आई ए द्वारा की जाती है। हरियाणे की जेकर मैं गल करा तो हरियाणे के झज्जर दे विच भी हुई है जी। हुण हालांकि एन आई ए जदों इस तरीके दीआं कारवाइयां करदी आ तां उहदी कोई रिपोर्ट जां बाद विच किसी तरीके का स्पष्टीकरण नहीं देना हुंदा, पर जिहड़ी एक जानकारी निकल के आई है वो एक जाल तोड़ना चाहते हैं जी, वो एक चेन तोड़ना चाहते जी। मैं पहले गल कह दी कि उत्तरी भारत के जो कुछ हों उस तारा सीधिया विदेशों से जुड़ जाएंगे जाके जी। देखो असं उस तो जो पिछे वेखते सी ना जिहड़ा गैंगस्टरां वाला जमाना तो की हुंदा सी कि बंबे यूपी कहन दा भाव कि उत्तर दे विच जदों कोई वड्डी कारवाई हुंदी सी तां दक्षण च हुंदी सी जी, दक्षण दे विच कुछ हुंदा सी जाके तां वह उत्तर दे नाल जुड़दा सी कहन दा भाव कि भारत दे विच सी जी, नैटवर्क उन्हां दा किते ना किते सीमित सी भारत दे अंदर। बिल्कुल बिल्कुल, हुण की हो रहा है हुण सीधा इंटरनेशनल तारां ने जी, कोई दुबई तो जिम्मेवारी लैंदा है, कोई जर्मन तो ले जाता है जी, लुधियाने वाले केस दे विच जर्मन तो भी जिम्मेवारी चक्की गई सी एक शख्स द्वारा, आ सिद्धू मूसेवाले दे कतल दे विच कनेडा तो जिम्मेवारी चक ली गई है, जो कुछ कनेडा की धरती ते होई जांदा है खालिस्तान नूं लैके उस दे रौले रप्पे इत्थे भी पैंदे ने। मेरे ख्याल दे नाल इह कारवाई बड़ी जरूरी सी ते हाले इसे कारवाई नूं अंतम ना मन्निया जावे। पहलां भी एन आई ए मैं तां लेट कहूँगा इह कारवाइयां पहलां कीतियां जांदियां तां शायद एड्डा वड्डा जाल बुणिया ही ना जा सकदा जी। खैर जी, चंगे कदम ने एन आई ए वालों जिहड़े पुट्टे गए ने। अगे गल करिए तां जी दिवाली दी, दिवाली दा तोहफा दित्ता कहिंदे केंद्र सरकार ने किसानां नूं, एम एस पी दे विच वाधा कीता 100 तों लैके 500 रुपए तक। एक तां इहदे उत्ते आम किसानां दा जां किसान जथेबंदियां दा की कहना, दूसरा जिहड़े इहदे ते बणदे सवाल जरूर सांझे करिओ जी साडे दर्शकां नाल जी। जेकर असीं गल करिए हाड़ी ते सौणी जी, 23 फसलां हाड़ी ते सौणी दीआं मिला के एम एस पी तय होया जी। जे गल करिए कल्ली हाड़ी तो उहदे विचों छियां दी जिहड़ी हैगी आ उह अनाउंसमेंट होई है। एक गल मैं तुहानूं दस्सां जी, एम एस पी अनाउंस करना तय करना किसानी का हल नहीं जी, एम एस पी लागू करना। हर गेड़े कॉटन के उत्ते एम एस पी तय करते हैं जी। कदे देखिया साडियां मंडियां दे विच जिहड़ा नरमा है वह एम एस पी ते विकदा होवे जी? बिल्कुल, वपारी आउंदे ने बोली लाउंदे ने किसी ना किसी तरीके दे नाल ओहो एम एस पी तो तोड़ के लै जांदे ने, क्वालिटी का वास्ता पा जाण जां कोई होर वास्ता पा जाण। सरों की गल जेकर करिए तो मैं कल राजस्थान दे विच गल कर रहा सी, वह कहिंदे भी 400 रुपया मैं उन्हें कही वध गई हुण खुश हो, क्योंकि अक्सर जिहड़ा राजस्थान है वह सरों की खेती ज़्यादा करता है। वह कहिंदे कोई खुश नहीं असीं। मैं पूछा भी क्यों? वह कहिंदे भी जिहड़ा इन्हां ने कर दिता है 5400 समथिंग हो गया 400 रुपया पैन तो बाद, कहिंदे इस ते तां खरीद होनी नहीं, साढ़े तो प्राइवेट खरीद है जिहड़ी उह 3500 3000 2800 ते सरों दी हुंदी है उह कर लेनी है जी। मसला यह नहीं कि इन्होंने बोलिया की, मसला यह कि ये लागू किवें करनगे। शायद तुहाडे याद हो कि जदों असीं इस सरों की गल करते हैं तो बाबा रामदेव ने पिछले गेड़े जिथे जिथे सरों हुंदी है वह सारी की सारी जी खरीद बाबा रामदेव ने की थी सी जी। एम एस पी तो की किया, 50 रुपये चक के खरीद लिया, लोगों की जापता सी कि यार बहुत वधिया पैसे मिल गए। पर अज असी वेख रहे हैं कि सरों का तेल 200 रुपये मिल रहा है जी, उत्थे रोक क्यों नहीं सी? प्राइवेट सैक्टर का कोई कोटा क्यों नहीं भी तुसी इन्ना ही खरीद सकते उहदे विच जी? जिहड़े किसान खुश सी ना कि असी 50 रुपये एम एस पी तो उत्ते ले लिया, वो अज इसे गल करके दुखी है भी पेट्रोल डीजल दे नालों डबल जिहड़ा रेट है वह सरों के तेल का है। इहदा कारण यही रहा। इस बारी भी जेकर मैं अडानी ग्रुप की गल करा जी, जेकर मैं बाबे रामदेव की गल करा तो सरों की बहुत ही खरीद उत्ते कब्जा रखणगे ये, तो ये रखते नहीं। हुण असीं गल करिए पंजाब की, गल करिए कणक की जी, 110 रुपये वधाए ने जी, 110 रुपये नूं इह रिकॉर्ड तोड़ वाधा कहिंदे आ जी। मैं उधर भी जाना है, पर उस तो पहला देखियो जदों ये 14 दे विच आउंदे ने 2014 दे विच तां मोदी साहब की कहिंदे ने किसानां दी आमदन दुगनी जी, 110 रुपये उहदे विच पा के दुगनी हो जाती है? नहीं होंदी। उस तो अगली गल मैं थोड़े नाल कहा, जदों दसंबर दे विच 21 दे विच जी ये धरना चक्किया जांदा तां एम एस पी उत्ते कमेटी बनती है कि वह कमेटी दीआं सिफारशां लईआं जी कि की नतीजे होने चाहिए है जी, की रेट होने चाहिए है, अनाउंस किने कीता है
कैबिनेट की आर्थिक मामलों की कमेटी नरेंद्र मोदी साहब विच बैठदी ते कर दिंदे ने जी, वो थोड़ी कमेटी दी सिफारिशां कित्थे गईआं, थोड़ी कमेटी कित्थे गई? स्वामीनाथन रिपोर्ट की जेकर तुसीं गल करदे हो तां उस रिपोर्ट के अनुसार अज कणक का रेट 3040 रुपये चाहिए जी, ते वध के 2100 ते 2500 रुपये मेरे ख्याल दे नाल होया है। ये सारा कुछ जो असीं वेखदे आं तां किसान जथेबंदियां दा पक्ष भी आउंदा, किसान जथेबंदियां कहिंदियां भी ये साडा नाल कोझा मजाक है। तो मैं तुहानूं पहले ही कह दिता कि इहदे विच दो गल्लां है, एक तो वो रेट नहीं मिले जिहड़े इस सरकार ने वादे किए, दूजी अहम गल यह है कि जेकर इन्होंने MSP की गल भी की है जी, तो उसको यकीनी तो बना मंडिया भी वो असी चकांगे तोलांगे, तो मेरे ख्याल दे नाल कोई बहुत वड्डा कद्दू च तीर नहीं मारिया। यह अक्सर ही 50 रुपया तो लैके 110 रुपया तक हूँ तक की हिस्टरी दसदी है कि इन्ना के मुल वधाउंदे हुंदे आ, तो ये मुल वधन के उत्ते सारिया गल्लां पासे छड्ड दिओ जी, शायद ये भुल गए। इन्होंने कहा कि फसलों के रेट दुगने करांगे, इन्होंने डीजल तो पेट्रोल के रेट दुगने किए जी, जिहड़ा किसानी के उत्ते बहुत वड्डा बोझ है। इन्होंने खाद के रेट जिहड़े वधा दिते ने, बहुत वड्डा एक रौला पिया सी खाद के उत्ते, असी कवर करते रहे कि किस तरीके दे उन्होंने सबसिडी कट्टण की कोशिश करते। पिछले दिनी सारिया फर्मां ब्लॉक करतियां जी इन्होंने खाद दियां, एक नवी फर्म, नवी तो खैर कि होनी है जी, कोई पूंजीपति वीर होगा जी, एको ही हुण कंपनी तो खाद निकलूगी जिहदा नाम इन्होंने रखता भारत जी। हुण की भारत दे रेट जिहड़े हैगे ने उस खाद फर्म दे, वह भी सरकार निश्चित करूगी जां तां फिर बड़े तरीके दे नाल निश्चित करन, ते मैं मन लूंगा इस गल नूं कि इन्होंने जिहड़े रेट दिते ने, हालांकि मसर दे उत्ते इन्होंने 500 रुपये वधा के दिता है, पर यह फसलां दा मंडीकरण कित्थे है पंजाब विच जी। MSP देने नालों जरूरी है मंडीकरण दिओ, फिर लोग वरायटी दे विच जाणगे। मेरे को एक लिस्ट है, मैं तुहाडे नाल सांझी जरूर करनी चाहुंदा है। जरूर जी। वह कहती है कि हुण तिकर इन्होंने कोई बहुत वड्डी गल नहीं की, 14 चाहुंदे आ, ते मैं 14 तो लैके जिहड़ा अंकड़ा वह एकत्र किया भी की कहना चाहुंदे ने जी, जो 14 तो 15 दे सैशन दे लई वधाउंदे ने, ये तो 50 रुपये वधाउंदे ने कणक, 16 च फिर 50 वधा दिंदे ने, 17 च 75 रुपये वधा दिंदे ने, 18 च 100 वधदा जी, 19 च 110 वधदे ने जी, तो 21 च 50, 22 च 50, तो 23 दे विच आके 85 रुपये वधाउंदे ने जी, तो हुण जिहड़ा अगला सैशन साडा आ गया इहदे विच 110 रुपये वधा दित्ते ने, कित्थे दुगनी करदे जी। ठीक है, ये जिहड़े अनाउंसमेंट होनी सी, पर आने वाले दिनों में मैं देखूंगा तो तुहाडे नाल सांझा भी करूँगा कि किसान जथेबंदियां इहदे उत्ते अपने बयान जरूर देणगियां। अब्बल तां एक शाम तिकरी बयान आ जिहड़ा अग्राहां यूनियन का, जिहड़े संगरूर मुख्यमंत्री साहब दे दरां दे विच बैठे ने वो दे देणगे, पर आम लोगों नूं भी पता है खाद, पेस्टिसाइड, बीज ते होर जिहड़े खर्चे ने वह दुगने होए ने, इहदे विच 110 रुपये पा के रोंदी दे सिर उत्ते हथ धरिया है जी। कहण दा मतलब इहनूं वी किते ना किते एक जुमला ही गिण लईए, किते ना इलैक्शन नेड़े ने, थोड़े बहुते ते इहनां ने छड्डता। बनवारी लाल पुरोहित जी, पंजाब दे राजपाल दी जेकर गल करिए तां एक वारी फिर पेच पसा लिया जी, पंजाब सरकार दे नाल, ते पंजाब सरकार भी हुण दुखी जां महसूस करदी होणी है, किने किने हमदर्दी जताई है जी पंजाब सरकार दे नाल, ते की मामला हो निबड़िया जी? देखो मसला तो यही है कि सानू तो हुण शक हुंदा है जी कि वह संविधानक मुखी ने जां केंद्र दे एजेंट ने जी। कारवाइयां करो जिथे तुहानू जापदा है कि ताडा ये हरारकी सी, ताडा ये राइट सी, थानू अखों परोखे किया जाता है, तो तुसीं कारवाई करो जी। पर कई बार ऐ हुंदा कि जिवें हलूण के कहा गया हुंदा कारवाई कर, वह हालात ने, क्योंकि पिछले दिनी जदों असी इस यूनिवर्सिटी की गल करिए फरीदकोट यूनिवर्सिटी मैडिकल यूनिवर्सिटी की, तो उत्थे एक बहुत ही वधिया डॉक्टर जिहड़े गुरप्रीत सिंह वांडर, जिन्हां नूं VC दे तौर पर रिकमेंड किया, इन्होंने उत्थे कह दिता सीगा जी कल्ला ना ना भेजो, फाइल वापस भेजती सी ना इन्होंने जी, कल्ला ना ना भेजो, पैनल भेजो, तीन जणां दा पैनल भेजो, असी सिलेक्ट करांगे, मेरा ये अधिकार खेत्र है, राजपाल साहब ने कहा सी। तो देखो हैरानी की गल, तो साढ़े लिए शर्म की गल, मैं कहूँगा वाकई शर्म वाली गल है कि गुरप्रीत सिंह वांडर उन्होंने कह दिता मेरा ना ना भेजो जी, एक रगाड़ वाले डॉक्टर रहे हो, तो कहिंदे मैं इस पैनल दे विच नहीं आना, कारण की सी? उन्हें पता सी कि मेरा कल्ले दा नाम गया सी तो सिलेक्ट होना सी, तो हुण यह अपनी राजनीतिक खुंदक के पिछे मेरी शख्सियत उत्ते धब्बा लाउणगे जी, मैनू ये रिजैक्ट लिस्ट दे विच जा कह लो कि सिलेक्ट विच नहीं रखणगे, ये नमोशी वाली गल है। फिर तुसीं एक विधायक एक पेंशन उत्ते एक जिहड़ा टिक्का लाया,
फिर तुसीं 22 सितंबर वाले विशेष सैशन के उत्ते टिक्का लाया, फिर तुसीं बार्डर एरिए दे जिलों का दौरा करते हो, तो उस दौरे दे विच तुसीं आके प्रैस कॉन्फ्रेंस करते हो। सेवक जी कदे भी राजपाल साहब आ जिहड़ा उह प्रैस कॉन्फ्रेंस नहीं करता हुंदा जी। प्रैस कॉन्फ्रेंस करके कहिंदे ने मैं जी जिहड़े अधिकारी नूं नशियां बारे सिखलाई दिंदा अपने नाल जोड़दा है उहनूं तुसीं बदल दिंदे हो जी। अनडायरैक्ट तरीके दे नाल सरकार दे उत्ते इक धब्बा सी। हुण आ गई इस तों अगली कारवाई, जेकर मैं गल करां एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाणा दी, सतबीर सिंह गोसल 13 महीनों बाद VC की पोस्ट भरी गई एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाणा दे विच 13 महीनों बाद जी। ये उहो स्टेट है जिहड़ा एग्रीकल्चर ते खड़दा है। तुसीं गल खोजां दी करदे हो, तुसीं गल बीजां दी करदे हो, कित्थों मिलणगे? तुसीं अमला नहीं पूरा करी जांदे जी। तुसीं इलाज की गल करते हो तो जेकर उत्थे अमला पूरा करने की कोशिश की जाती है तो उत्थे अड़िक है। जो कहते ना कि सदी हुई मित्रां दी मैं पैर जुत्ती ना पावां जी, तो मैनूं लगता है उल्ट है कि चक्की हुई मित्रां दी मैं हर थां टेढ़ी लत लावां। ये हर थां ते टेढ़ी लत लाउंदे ने। मैं सत्कार करदा हां राजपाल साहब ने साडे स्टेट दे एक्चुअली पहले वोटर मन्ने जांदे ने जी, पर गलत कहना बनता है। तुसीं इस गल नूं देखो, 19 अगस्त नूं ये जिहड़ी चोण उह कीती जांदी है जी, कमेटी बैठती है, प्रबंधक कमेटी बैठती है, मुख्य सकत्तर VK जंजुगा साहब बैठते हैं, सकत्तर की गवाही दे विच कमेटी बैठती है, सर्बसम्मति दे नाल चोण हुंदी है ते उन्हां नूं ज्वाइन कराया जाता है। जे तुसीं हुण एक चिट्ठी पाउंदे ने हुमान साहब नूं जिहदे विच कहिंदे ने कि UGC दे नियमां की उलंघना है ते राजपाल साहब तो प्रवानगी नहीं रहेगी, एक गैर संविधानक चोण है, इस नूं रद्द किया जाए जी। शायद मेरे ख्याल नाल राजपाल साहब जानते नहीं कि इस यूनिवर्सिटी का UGC नाल ग्रांट कमीशन नाल कोई संबंध ही नहीं जी। पर जेकर तुसीं चिट्ठी पाउने हो, एक सवाल होर करां तां जी, ये सारा जिहड़ा अधिकार सिस्टम है किस तरीके का बनया होया है, जिहड़ी क्रोनोलॉजी है? बिल्कुल, जेकर तुसीं चिट्ठी पाउने हो तां मेरे दिमाग में तां पहला सवाल यह है कि VC साहब तुसीं लुधियाणे दे विच लाया जी, कोई बहुत दूर नहीं लाया, पठान च नहीं लाया, तो तुहानूं 3 महीनों बाद पता लगता है कि यह UGC दे नियमां की उलंघना होगी, तुहानूं 3 महीनों बाद पता लगता है कि मेरे तो प्रवानगी नहीं ली गई जी। किवें बई 3-3 महीनों बाद किवें तुसीं इस गल नूं कह सकते हो? इहदे विच अगला सवाल जिहड़ा तुसीं कीता है कि असल फिर इहदी चोण दा सिस्टम की है जी, किवें चोण होनी चाहीदी है? सब तो पहला मैं कह देवां कि द यूनिवर्सिटी एक्ट पंजाब एंड हरियाणा 1970 कहिंदा है, तो उहदी धारा 14J कहिंदी है, उहदे विच की लिखिया होया कि इह बोर्ड द्वारा सर्बसम्मति नाल चोण कीती जाऊगी जी, तो उस की धारा 15 कहती है भी जेकर सर्बसम्मति दे नाल चोण नहीं होंगी तो फिर ये जिहड़ा मसला है वह राजपाल दे कोले जाऊगा प्रवानगी दे लई, वोटिंग लई कह लो, चोण लई कह लो, पैनल बुला के चुन लई कह लो जी। पर इत्थे तां सर्ब प्रवानगी हुई है, सारे मैंबरां दे जिन्ने मीटिंग विच ने उत्थे साइन ने, मुख सकत्तर की हाजरी विच हुई है। हुण ये कहिंदे ने कि VC साहब नूं हटा दिओ जी जी। मैं एक गल कहां, इत्थे सतबीर सिंह गोसल बहुत वड्डे खजारथी ने, रिसर्च दे स्टूडेंट ने, तुसीं अपनी लड़ाई दे विच किड्डे किड्डे महान बंदियां दा, विद्वान बंदियां दा सत्कार आ जिहड़ा उह तोड़ रहे हो, उहदे मन नूं ठेस पहुंचा रहे हो जी। ताडे करके कुर्सी किसे तों जावड़दी है, तुसीं तां ताड़ी मार के हसदे होंगे ना भी असीं तां बहुत वधिया कीता, पर जिहड़ा उत्थे बंदा दुबारे स्टाफ दे विच बैठूगा, विचरूगा, लोगों नूं पुछणगे उस विद्वान कोले, उस रिसर्च स्कॉलर कोले, उस खजारथी कोले, उस खोजी कोले उत्तर की होणगे? बिल्कुल जी। वो अपने उस दायरे दे विच अपनी फील्ड विच विचरूगा किवें? ताडी गंदी सियासत की भेड़ ये वड्डे विद्वान क्यों चढ़न, साडे चंगे डाक्टर क्यों चढ़न? जेकर इन्हां दी इही खिचोतान रही ना, तुसीं देखोगे कि आने वाले दिनों में किसी ने पैनल च अपना ना नहीं देना, तो बहुत लोगों ने ना दिता सी। मैं कहूँगा कि 50 तो उपर हो जिदे सर्बसम्मति इन्हों के उत्ते बनी सी जाके जी, कि
कि तुसी इहदे विच सिलेक्ट हो जी तुहाडे ते सर्वसंमती बनदी आ। हुण उह कहिंदे जी जिहड़े खेती दे सकत्तर ने उहनां नूं ला दिओ ते जिन्ना चिर दुबारे चोण नहीं हुंदी। इह मसला पूरे दा पूरा है कि इस नूं विचारन दी लोड़ है। मेरे ख्याल दे नाल जिहड़े राजपाल साहब ने उह है पंजाब दे पर चलदे उह वी दिल्ली तों ने ते दिल्ली उस तों नहीं, दिल्ली उस तों जिहड़ी 24 दी तैयारी कर रही है। जी जसविंदर जी, पहलां तां चंगे अधिकारी लभणे मुश्किल हो जांदे आ, फिर जे लभदे आ तां उहनां दा जिहड़ा कान मार दित्ता जांदा जी। अगे गल एस जी पी सी की करिए जी, आखिर उन्होंने नज़रसानी पटीशन जी दायर करती, तुसी अक्सर गल करते हुंदे हो ते खबरां कुछ होर भी रणनीतियां दीआं आईआं ने जी। देखो जी, जो असीं गल करदे ना श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी की जी, वो कहिंदे ना भी तेरे मूहरे थान सिटे भावें सुथण सवाला भावें लहंगा, अगले ने पटीशन एक नहीं दो पा दी जी। एक तो पाई है गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी अमृतसर की तरफ तो, दूसरी पा दी है हरभजन सिंह समाणा जिहड़े इन्हां दी कमेटी के मैंबर ने हरियाणा तो ने, रिव्यू पटीशन नज़रसानी पटीशन उन्होंने भी पा दी है। वैसे मैं पिछले दिन ही कहा कि दशहरे करके छुट्टियां ने, रणनीति दिल्ली में बढ़ रही है, जिहड़े रिटायर सबका जज ने माणयोग सुप्रीम कोर्ट के उन्होंने राय ली जा रही है, वड्डे वकीलों की राय ली जा रही है तो पटीशन दायर की जाऊगी। पर दो पटीशन दायर हो गई, रिव्यू पटीशन नज़रसानी जिन्हों असं कह दें। अगली गल 9 नवंबर न एक बारी अहुदियां की चोण होगी तो नवें प्रधान की चोण होगी, जिन्हों अजलास है जिहड़ा वह बुला लिया गया। हुण देखो जी 9 दसंबर नूं मुक्तसर दे एक पिंड विच्चों किहदे नां दी गिदड़ चिट्ठी जांदी है जी जां नहीं जांदी, मैं नहीं कहिंदा। अक्सर विरोध तो सियासी सफ़ां दे विच, सियासी धार्मिक गलारियां दे विच इस चीज़ का जिक्र हुंदा है। 9 नंबर नूं किहनूं प्रधान लाया जांदा है, अहुदियां विच की फेरबदल हुंदी है, एक तो 9 नंबर दसूगा। तो अगे तख्त श्री अकाल तख्त साहब दे जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह, उन्होंने कहा भी सिख संगत इकट्ठी होवे, विद्वान इकट्ठे होण, ये जिहड़ी लड़ाई है हरियाणा की वक्री अडरी कमेटी की, इस दे उत्ते सिर जोड़ के बैठीए तो नवी रणनीति कोई तैयार करिए जी। अगे गल करिए जी सिंचाई घोटाले की, सिंचाई घोटाले दे विच एक वड्डे अफसर नूं कहिंदे पुछगिछ दे लई बुलाया गया ते काफ़ी कुछ जांच दे विच निकल के सामने आ रहा। देखो सिंचाई घोटाला जिहड़ा चलता है 1200 करोड़ रुपये का है, श्रोमणी अकाली दल भाजपा सरकार दे नाल इहदे संबंध जाके जुड़ते हैं। ये 3 वड्डे अफसर ने जिन्हां विचों कान सिंह पन्नू है, इस तो अलावा इस दे विच 2 होर वड्डे अफसर ने जिन्हां चों एक अफसर विशेष, जिन्हां चों एक अफसर विदेश की धरती ते दस्या जांदा है जी। उस वक्त दे मंत्री ने जनमेजा सिंह सेखों, उस वक्त दे सिंचाई दे मंत्री ने शरणदीप सिंह ढिल्लों, इन्हां दे पीए ने दोनों दे, ते नाल दी नाल ठेकेदार गुरिंदर सिंह है जी। 17 दे विच कैप्टन अमरिंदर दे वेले इह जिहड़ा केस दायर हुंदा है ते ठेकेदार गुरिंदर सिंह नूं गिरफ्तार किया जाता ते कुछ इंजीनियरां नूं गिरफ्तार किया जाता है जी। फिर यह केस ठंडे वास्ते दे विच पा दिता जाता है जी। हुण एक बारी फिर जिहड़ा यह केस है इस नूं खोलण की इजाजत जिहड़ी उह मुख्यमंत्री साहब ने दित्ती है ते केस यह दुबारे खुल गया ते जिहदे विच पुछगिछ लई विजिलेंस ने कान सिंह पन्नू जिहड़े उस वेले दे सकत्तर सी सिंचाई महकमे दे सैकटरी सी उन्हां नूं बुला लिया जी। हालांकि उह सिब मुक्त ने, 2 पड़ावां दे विच 12 बजे तो लैके 4 बजे तकर 3 घंटे की जिहड़ी पुछगिछ हुई है 2 पड़ावां विच जी। तो उह कहिंदे कि मेरे तो तां जी रिकॉर्ड मंगिया गया मेरे वेले दा, मैं बेदाग हां, मैं किसी प्रैशर विच किसी लालच विच काम नहीं किया जी। दूसरे पासे जिहड़े ठेकेदार ने गुरिंदर सिंह, वह इस तो पहला जुल्म इकबाल कर चुके ने, वह कह चुके ने कि मैं तो जी इन्हां इन्हां नूं रिश्वत दित्ती है जी। पुछया गया भी कादे लई दित्ती है, वह कहिंदा जी टेंडर लैण लई, बिल पास कराउण लई, मशीनरी लैण लई, मैं ये सारी जिहड़ी रिश्वत है वह दित्ती है, मेरे कोल डाटा जेकर तुसीं मैनूं इजाजत देवो बिल्कुल बिल्कुल जरूर तो मैं तुहाडे नाल सांझा करदा। सब तो पहला पहले अफसर नूं कहिंदे कि 5 करोड़ ते 50 लख रुपया मैं दिता जी। दूसरे अफसर नूं कहिंदे हो 8 करोड़ ते 50 लख, ते तीजे अफसर नूं कही जांदे कि 7 करोड़ रुपया असीं दिता।
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਵੇਸ਼ ਸਿੰਘ ਕੌਸਲ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਕੇ ਬੀ ਐਸ ਸਿੱਧੂ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਕਾਹਨ ਸਿੰਘ ਪੰਨੂ ਹੈ। ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਇਹ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਜਸਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਇੰਨੀ ਇੰਨੀ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਨੌਕਰੀ ਜਾਂ ਜੋਬ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੋਣੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਫੇ ਵੀ ਵੱਡੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਤਾਂ ਇਹ ਮਸਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੇ ਪੀਏ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਮੰਤਰੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੀਏ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ 2 ਕਰੋੜ ਤੇ 50 ਲੱਖ ਜੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੇ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਪੀਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ 7 ਕਰੋੜ ਤੇ 35 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ। ਹੁਣ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਦੇ ਲਈ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸਭ ਨੂੰ ਬੁਲਾਵਾਂਗੇ, ਕਾਹਨ ਸਿੰਘ ਪੰਨੂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਵਾਇਆ, ਸਰਦੇਸ਼ ਕੌਸ਼ਲ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਵਾਂਗੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੇ ਪੀਏ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਵਾਂਗੇ, ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਦੇਖਾਂਗੇ ਅਤੇ ਅਗਲੀ ਕਾਰਵਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਰੰਭੀ ਜਾਊਗੀ। ਮੈਨੂੰ ਜਾਪਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਾਨ ਛੁੱਟੂਗੀ, ਹੁਣ ਠੇਕਰਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਫੁੱਟੂਗਾ ਹੀ ਫੁੱਟੂਗਾ। ਖੈਰ ਜੀ, ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਜੀ। ਫਰੀ ਦੀਆਂ ਸਕੀਮਾਂ ਨੂੰ ਰਿਓੜੀਆਂ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਦਿਵਿਆ ਪਾਸ ਕਰਨੇ ਛਾਪਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਰਿਓੜੀਆਂ ਵੰਡੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਅਕਸਰ ਹੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮਾਣਯੋਗ ਜਦੋਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਸੀਗਾ, ਪਟੀਸ਼ਨਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦੇਵੋ, ਇਹ ਮੁਕਤਖੋਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੰਦ ਕਰੋ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੋਲਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਮੁਕਤਖੋਰੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਹੂਲਤਾਂ ਹੈ ਜੀ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ। ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਹਰ ਨਾਗਰਿਕ ਨੂੰ ਸਹੂਲਤ ਦੇਵੋ ਜੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇਵੋ, ਉਹਨੂੰ ਇਲਾਜ ਦੇਵੋ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਦੇਵੋ, ਉਹਨੂੰ ਰਹਿਣ ਬਸੇਰਾ ਦੇਵੋ, ਪਰ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਫ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਾਵੋ, ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਪੰਗ ਨਾ ਕਰੋ ਜੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ। ਤਾਂ ਉਸ ਵਕਤ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜਾ ਸਪਸ਼ਟ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੁਫ਼ਤ ਦੀਆਂ ਰਿਓੜੀਆਂ ਦਾ ਕਲਚਰ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਖਤਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਲੋਕਲ ਜਿਹੜਾ ਅਖਬਾਰ ਹੈ ਉਸ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਰਿਓੜੀਆਂ ਵੰਡਤੀਆਂ, ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਪੂਰੇ ਦਾ ਪੂਰਾ? ਜੀਤੂ ਵਿਗਾਨੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਲਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਉਜਵਲ ਸਕੀਮ ਸੀ ਨਾ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੇ ਗੈਸ ਵੰਡੇ ਸੀ, ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਡਾਟਾ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ 2 ਗੈਸ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਮਿਲਿਆ ਕਰਨਗੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ CNG ਅਤੇ PNG ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ 10% ਜਿਹੜੀ ਵੈਟ ਦੀ ਕਟੌਤੀ ਆ ਸੀ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਕੀ ਹੈ, 1650 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਵਿੱਤੀ ਬੋਝ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਵਧੂਗਾ ਜੇਕਰ ਇਹ 2 ਸਿਲੰਡਰ ਹਰ ਇੱਕ ਘਰ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਨਾ ਦੇਵੋ ਜੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਅਖਾਣ ਹੈ ਕਿ ਨਾਲੇ ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਕੁੱਜਾ ਵੀ ਲੁਕਾਉਣਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੰਮ ਉਹੋ ਹੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਪਰ ਸਿਆਣੇ ਬਣ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਦੇ 'ਤੇ ਲਾਗੂ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰੋ ਨਾ ਜੀ। ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੈ ਜੀ ਦਮੋਹ, ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਲੱਬ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਗਦਾਰ ਪੱਤਰਕਾਰੋ, ਦਲਾਲ ਪੱਤਰਕਾਰੋ, ਪੱਤਰਕਾਰੀ ਬੰਦ ਕਰੋ ਜੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹੌਲ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਸਿਰਜਿਆ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੇਪਰ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਮੀਡੀਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵਕਤ ਸੱਚ ਦੇ ਨੇੜੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੀ। ਬਹੁਤਾ ਮੀਡੀਆ ਤਾਂ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀਆਂ ਤਸ਼ਬੀਹਾਂ ਜੁੜਦੀਆਂ ਕਿ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੀਡੀਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਸਿਰ ਚੱਕ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਹੈ ਜੇਕਰ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਲਾਗੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਨੰਗਾ ਚਿੱਟਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਖੈਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਰਿਓੜੀਆਂ ਵੰਡ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਹਿ ਗਏ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਕਿ ਹਰ ਗਾਂ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ 40 ਰੁਪਈਏ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੰਡਾਂ ਵੰਡਾਈ ਦਾ ਹੈ। ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਹਜੇ ਜਿਹੜੀ ਚੋਣ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਅਨਾਊਂਸ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਟੇਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੋਣ ਹੈ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਉਹ ਅਨਾਊਂਸ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜੀ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗੂੰਗਾ ਕਿ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਹ, ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਚੋਣ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਕੋ ਲੈ ਗਏ ਜੀ। ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਬੇਸ ਆਧਾਰ ਕੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਟੇਟ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਈਗੋ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਨੱਕ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਇਹ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜੇ ਪਲਟਾ ਵੱਜ ਗਿਆ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਦੂਜਿਆਂ 'ਚ ਪਲਟਾ ਵੱਜਦਾ ਹੀ ਜਾਣਾ ਜੀ। ਵੀ ਯਾਰ ਗੁਜਰਾਤ ਹਾਰ ਗਏ ਤੁਸੀਂ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ
कोशिश करनगे कि इहनूं होर स्टेटां तों पिछे लिआंदा जावे। इत्थे मैं भी कह देवां कि हर साल ना 5 स्टेटां दे इलैक्शन होणे हुंदे आ जी, ऐस वारी भी होने हैं तो उहदे विच गुजरात की कोशिश करनगे कि इहनूं पहलियां च ना रख्या जावे, जां तां इहनूं सेंटर च कर लिया जावे जां अखीर ते लिआंदा जावे, तां जो असीं वेख लईए कि किहड़ियां किहड़ियां साडे कोल इलैक्शन प्लैनिंग विच गलतियां हो रहीआं, किहड़े किहड़े पक्ष च जिहड़ी आम आदमी पार्टी स्ट्रोंग चल रही है, कित्थे कित्थे सानूं काम करन दी जरूरत है जी। खैर समां दस्सूगा जी रोड़ो रोड़ी होयां दे विचों की निबड़दा, तुसीं समां दित्ता जी, चर्चा कीती, तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद जी, शुक्रिया। तो तुसी देख रहे सी जी विरासत टीवी उपर साडा खास प्रोग्राम दृष्टिकोण। तुहानू साडा इह प्रोग्राम किवें दा लग्या अपने फीडबैक्स जरूर सांझे कर देना जी। उड़ीक विच हुंदे आ, कल फिर हाजिर होवांगे जी कुछ होर नवीआं खबरां, मसले जां मुद्दिआं दे नाल। उदों तक लई दिओ आग्या, धन्नवाद।